हे भगवान मला मराठ बाबल्या खट्टी जान नक्की भाई इस सासू को क्यों बनी ना सासुड़ी तो फटाका ही को लियार दे अब गाय करो मन में फटाका ही को लियार दे तो मैं फटाका छोड़ दिवाली आ गई इना तो मैं गाँव रहती तो चौको तो फटाका तो छोड़ दी ने सारा के सागे मिल रहे अब तो कोई को नहीं कोई टाबर ही को नहीं कौन करना फटाका ही कौन मंगवा सासू तो लियार ही कौन दे अब बार जा के सुबह कहीं मम्मी फटाका लियार दे मैंने चाहे अच्छा गरीब बुढ़िया का माँ ने काटा कट्टे होंगी है हमारा मम्मी ने तो गड़ा ही रिपिया अब मम्मी ने सासू ने सोना किसी का बेटा रिपिया ही नहीं है बेटा रिपिया नहीं है ना बीनने का लिया तो बन्ना बीन नहीं रगा हुआ फटाका ही लियार दे अब काय करूँ तो ये काम करूँ मैं पज जाऊँ बेचो तो अठ बेटी दिखे और करी ये क्या बेटी आ ये तो कहीं करे ये बीरनी मम्मी मैं फटाका लियार दो दिवाली आ गई सर फटाका तोड़े दिवाली मार तुम फटाका मम्मी तो फिर मैं ले आई क्यों तोड़े पहली तो है ई नहीं देखो को चुंदा पर मेरे लिए इन थोड़ो ये ढकले चुंदा में मम्मी मारे ने तो थोड़ी सी क्या फोन नहीं माने सांस कोनी आवे हां इन चुंदाओं ढक लिया करे करावा से फटाका कना लियार दे जो तो मैंने फटाका भाई ये आंखों घर दे अगर चाल मारगन तो रिपे ही बनी मर कोंडा मम्मी फटाका लियार दे उन तो फटाका तोड़ छू तो अरे राम रिप्याणो तो यारो बाप गणियो पण आ बावड़ी बीरणी मारे हटू पाने मर कोंडा मन तो फटाका लियार दे उन तो फटाका तोड़ तो काम तो खराब ही हो अभी ने किया राजी दूंगा तो बावड़ी बीरणी भरी पाना बढ़िया तो ओढ़ पे सज्जर तो बैठ जाए अगर तो कोई गरीब को मतलब है कोई अमीर को मतलब है ना कोई और को मतलब बाप कर गणु रिप्यो जो को अब इया करे बावड़ो को मन कोंडा मन तो फटाका लियार दे मन फटाका दे तो फटाका तोड़ छू मन कोंडा मन तो फटाका लियार दे ये बावड़ो को मत करनी बार गद का गवली रोजना नाम मन कोंडा फटाका लियार दे मन तो फटाका लियार दे मन तो आज तो फटाका को नहीं खाना बाप को नहीं मंगा ले मन कोंडा बापू के लियार दे थे लियार दे मन तो फटाका बापू गले काटे मन के तो सांस उठ के तो मैं लियार दे सी मन कोंडा मन तो फटाका लियार दे हम बाई ले दी सी कोई को लियार दे मोड़ भाई के लियार दे वो तो आप के घर बेटी तो कैसे बोली देनी पड़सी सुनेगा बेटा देख रिप्या तो मारकर बाहर है बोली रतन में बा बेचोरा ले आकर बा किटकेट बा डेरी मिल्क चॉकलेट बा दे दिशु बाहर बा चॉकलेट दे दिशु मैं बरबा फटाका कना लियार दे तो ना बे फटाका पछला दिशु मोड़ा कना तो दिवाली के बाद में फटाका तोड़ छू मामा तो पहले तोड़ देख चॉकलेट दिशु बहुत ही बड़ी सारी चॉकलेट ना मन किटकेट कौन चाहिए जो काहे चाहिए मन तो ने जो फटाका लियार दो फटाका ले दूं क्या अरे मम्मी ये फटाका को चाहिए वैसी को नहीं है बैठ के मांगती हूँ क्या करवा लगी बाप बावली चीजें दीजिए ना डट तुम डट अरे वाड़ा तू पालना बड़ी है वो तो काम तो खराब ही करती हो अब बावली बीनी कहीं मुश्किल हो काम बावली करना पड़ेगी तो खराब ही काम है अभी कोई गिल्लो खिया करना तो इन पाचे से सीधे ही करना क्यों अब रिपे होगा मतलब है छोरो आपने तो शान सुधो और आ बावड़ी बीरनी आपने पाना पड़ेगी इन जे हो तो पाची बखाई दिया यार पीरी क्यों तो कोई गिल्लो है बनी बगड़नी पड़सी फटाका को लियार दे तो आगे लटकेड़ी रे जो सार दे चाहे क्यों जे तो फटाका को लियार दे ये फटाका लाते सासुड़ी फटाका लाते ओ सासुड़ी फटाका लाते मैं कोंडा तो फटाका ले रे जो चाहे क्यों जान फटाका ले रे जो चाहे क्यों जाए सासुड़ी फटाका लाते मन कोंडा में तो फटाका लियार दे चाहे क्यों जाए मैं तो फटाका ले रे सी फटाका तोड़ जो मैं आज वो कना क्यों देखो रोड़ो का को लिए ए काहे रे काहे है तेरे शुभ तो लटके दी रे शुभ मन फटाका ले दे मन कोंडा में तो पहली फटाका ले दे थारी मध्यम पहली भरी क्या के लिए भैया बावड़ी बीरनी भरी पन्ना बढ़िया आपने पहली फटाका ले दे मन तो ले आ चुका तुम फटाका हां फटाका ले दे से मैंने दे जो ने तो को अरे ये लटके रे ना ये रेशु आ जाए कि जाए तो फटाका ले दे ये ऐसे लटके हां ये रेशु ये तू आई क्यों यार की देखो आया अपने में आई हां
मां तो वीडियो बनावे जाऊं। हां जा बेटा ये जा बाहर आज से टाइम पर ही 5000 गा देशी मैं डालना तो पूस अरे आपने बैठे रहो और चाय की मनमा ना बना पी लीजो बाहर आज से टाइम पर वीडियो बनावा गेडी वाले हां वीडियो बनावा गेडी तो बड़ी तर ए वीडियो बनाओ थाने ए वीडियो काहे बनाती फिरो कोई कमार हो तो पेट भरे नहीं तो तगरो ले तगड़ा करावा कर भाई गाली बढ़िया ये फिर बात हैं मकड़ा करना हो तो कहे फिल्ली गाले का कम थे लाल जाऊं जाऊं वीडियो बनावा मैं तगड़ा करावा के तगरो ले मगन में तो काटा कहां में थेला करना काटा गोबर फोटो सिर में करना अभी सुखाई में तो मक्खन मत ले तेरे मरने का डर मेरी पड़ गया छोड़ हाँ ये पड़ोस ने रान तो कमाल खाने को खबर नहीं आ रहा हूँ मतलब मार भाग जा पड़े भी का ताड़ी भी भाई ली का बा मैंने कह दियो क्योंकि का मार खबर रही है तो बात हकड़ी का भाई ली बन कर रोजी ना चाय भी बावे एक काम करो आज भी थे बुलाओ चाय भी बात है आज भी दोनों सासू को सगेड़ी कूट मार अंदर से हमने मां ने बाड़ रंजानी बच्ची हां तो ले फाड़ बुलाओ नहीं चाय पकड़ में चाय बनाऊं हां अरे भाई ये तो चाय बच्चा आओ बढ़िया ये मत को नहीं होता ये भाई बात हकड़ी बीजनी है कि मां तो बाहर गावे फाड़ भाई कोई तो चुगली करी सी तो अबे बढ़िया मैं तो यही कियो मैं भाई को कमाल खाओ वीडियो बनाओ पेट थोड़ी बच्ची तो इम काहे कियो तो हां इम तो भाई काहे हां जो बात मारो बत्ते की बेटा कोई के काहे दनो कोई के काहे दनो भाई तो करे ही भाई हां तो का थकड़ा थोड़ा तकरो ले थोड़ी जाऊं मैं हां तो भाई आज तो जाऊं पर मन बिगड़ो तो खजो मना भाई काटा तो बाबू भाई मां मैं तो बाहर बैठे बेटा मां ठोक दे तो ठोक ले हां अजरे तो कौन पूछे ठोक ले ना मैं काहे करूं बात चाय का भाना मन ठोक ले ना हाँ भाई थक तो बहुत सूख है बबीनी बिजली सूख है भाई ये तो मैंने बचाओ चुगली करने की सीधा बनी भाई बेटा हाँ चुगले नहीं तो सही बात है पर चुगले ये चीज भी थोड़ी है मतलब मार गई हाथ में हाथ